जब भी हमारे सामने बबून का जिक्र होता है तो हम सोचते हैं कि यह जानवर एक जगह से दूसरे जगह उछल कूद या दूसरे जानवरों के साथ मस्ती करते हुए जाते हैं, लेकिन असलियत कहीं ज्यादा डरावनी और चौंकाने वाली है। ये जानवर जितने दिखने में मस्तीखोर लगते हैं, उससे कहीं ज्यादा खूंखार भी होते हैं, जो किसी भी जानवर को अपना शिकार बनाने से पहले पल भर भी नहीं सोचते। आज के इस वीडियो में बाबून के कुछ ऐसे ही तथ्य हम बताने वाले हैं जिन्हें देखकर आपकी आंखें खुली रह जाएंगी। कहा जाता है कि बाबून इतना खतरनाक होता है कि शेर और लेपर्ड जैसे खतरनाक शिकारी जानवर से भी भिड़ने के लिए तैयार हो जाता है। इसके साथ ही दूसरे जानवरों के बच्चे चुराने और खाने में इन्हें बहुत मजा आता है। इसकी ऐसी हरकतों को देख अगर इसे बच्चा चोर भी कहा जाए तो शायद गलत नहीं होगा। साथ ही बबून को आक्रामक शिकारी माना जाता है, जो राजहंस के चूजों, हंस के अंडों, चीतों, जंगली कुत्तों और यहाँ तक कि चिंपैंजी सहित विभिन्न प्रकार के शिकार को निशाना बनाते हैं। उल्लेखनीय रूप से वे शेर जैसे बड़े शिकारियों को चुनौती देने से नहीं कतराते। हमाद्रिस बबून पुरानी दुनिया के बंदर परिवार के भीतर बबून की एक प्रजाति है, जो अफ्रीका के हॉर्न और अरब प्रायद्वीप के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र का मूल निवासी है।